तो हाय दोस्त, देख सकते हैं देवघर में काफ़ी तेज़ बारिश होने के कारण से अभी बारिश चालू हुआ है, जो कि अभी हम रुक चुके हैं नौलखा मंदिर के सामने। जाम रुके हैं। तो पतंजलि नाम से कुछ फेमस है, मेगा स्टोर के नाम से जाना जाता है। आप लोग देख सकते हैं काफ़ी तेज़ गति बारिश होने के कारण से कोई बाइक वाला ज़्यादा चल नहीं पा रहा है। देख सकते हैं आप लोग कितना तेज बारिश हो रहा है। अब कर दे कोई यहाँ कि मिल जाए से वो बारिश जो भिगा दे पूरी तरह इस दर्द दिल की सिफारिश। अब कर दे कोई यहाँ कि मिल जाए से वो बारिश जो भिगा दे पूरी तरह।